हेलो गाइस, ये बजाज प्लाचर NS 125। तो गाइस क्या होता है कि कुछ किलोमीटर चलने के बाद ये क्लिप पार्ट से कुछ आवाज़ आने लगती है। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। आज हम फिक्स करेंगे ये प्रॉब्लम, केट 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 आवाज़। इसको हम फिक्स करेंगे, आप लोग वीडियो को जरूर लास्ट तक देखना। अभी हम खुलेंगे ये जो वोल्टू, और उसके लिए आपको चाहिए होगा रेंज, रिंग रेंज, 12 नंबर के रिंग रेंज। आप निकालते हैं, दोनों निकल गए हैं। अब ये क्लिपर्स को हम निकलेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से देखना ताकि ऐसे प्रॉब्लम होने पर घर पे आप लोग भी बना सके। अब हम निकलेंगे ये ब्रेक पेड्स, ये दो ब्रेक पेड्स को निकाल दिए हैं। अब हम निकलेंगे ये पिस्टन, क्लिपर्स के दो पिस्टन, जहाँ से आवाज़ आती है गाइस, यही से आवाज़ आती है गाइस। गाइस ये है पिस्टन। अब हम इसको साफ करेंगे अच्छे से, अच्छी तरह इसको साफ करना पड़ेंगे। इसमें थोड़ी जंग लग गया है। गाइस हम इसको भी साफ करेंगे, जहाँ पिस्टन लगते हैं तो ये दो होल्स को भी हम अच्छे से साफ करेंगे। अब ये बिल्कुल साफ हो गया है। आप लोग भी इसी तरह साफ करना है ये दो पिस्टन। देखिए बिल्कुल साफ हो गया है यह पिस्टन। अब क्या करना है, अब थोड़ा लगा देना है इंजन ऑयल लुब्रिकेशन पर्पस के लिए। बस अब हम क्या करना है, अब हम ये ग्रीस को डालना है पिस्टन होल में। ये क्लिपर्स में दो होल है जहाँ पिस्टन लगता है। अब गाइस ये पिस्टन को हम वापस लगाएंगे, क्लिपर्स में वापस लगाएंगे ये पिस्टन को। तो गाइस सारा काम हो गया है, हम फिक्स कर दिया है ये क्लिपर्स को। अब हम चेक करेंगे कि आवाज़ आती है कि नहीं। देखो गाइस आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है। अब आवाज़ आना बंद हो गया, बिल्कुल फिक्स कर दिया मैंने। तो गाइस आवाज़ आना बिल्कुल बंद हो गया, आप लोग भी सुन सकते हैं। आप लोग भी इसी तरह घर में फिक्स कर सकते हैं ये प्रॉब्लम। तो गाइस वीडियो को इसी में समाप्त करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना फिर ऐसी वीडियो देखने के लिए।